और आप देख रहे हैं टेक इन मेरा यूट्यूब चैनल। आज हम करेंगे 15K के आसपास एक गेमिंग पीसी बिल्ड जिसमें आप फ्री फायर एमुलेटर, पबजी एमुलेटर और नीड फॉर स्पीड जैसी गेम्स हाई ग्राफिक्स में खेल सकते हैं। इसमें आप GTA 5 भी खेल सकते हैं पर मीडियम टू लो ग्राफिक्स में, जिसमें आपको FPS कम मिलेगी। आप इसमें GTA 4 बहुत ही ज्यादा हाई ग्राफिक्स में खेल सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस बिल्ड में हमने यूज़ किया है इंटेल की तरफ से आने वाला कोर i5-2400। इसमें आपको 3.1 गीगाहर्ट्ज़ की बेस क्लॉक मिल जाती है और ये बहुत ही अच्छा CPU है। और इसमें हमने जो मदरबोर्ड यूज़ किया है वो आता है फॉक्सिट की तरफ से DDR3 रैम वाला मदरबोर्ड। इसमें आप 16 GB तक रैम लगा सकते हैं और ये एकदम छोटा मदरबोर्ड है, मतलब मिड टावर वाला। इसमें जो हमने हार्ड डिस्क यूज़ की है वो है WD ब्लू की तरफ से आने वाली 1 TB की हार्ड डिस्क। ये बहुत ही अच्छी हार्ड डिस्क है। और इसमें जो हमने PSU यूज़ किया है वो आता है एंटेक एटम की तरफ से आने वाला V450, जो कि एकदम बेसिक सेगमेंट का अच्छा सा PSU है। इसमें आपको मॉड्यूल वायर भी थोड़ी सी देखने मिलती है और ये 80+ रेटिंग के साथ आता है और इसमें आपको ब्रिडेड केबल्स भी साथ में मिलती है। इस बिल्ड में जो हमने रैम यूज़ की है वो आती है हाइपरनिक्स की तरफ से 4 GB की DDR3 रैम, जिसका 16 मेगाहर्ट्ज़ तक की बेस क्लॉक है। इसमें जो हमने ग्राफिक कार्ड यूज़ किया है वो आता है RX 550 रेडॉन की तरफ से, जो कि 2 GB के साथ आता है। ये बहुत ही अच्छा ग्राफिक कार्ड है जो आपको अच्छी सी गेमिंग कर सकता है। और इस बिल्ड में हमने यूज़ किया है मेरा फेवरेट गेमिंग कैबिनेट, जो कि अराउंड 2000 के करीब आता है। इसमें आपको अलग से एक PSU श्राउड देखने को मिल जाता है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। इसमें आपको आगे RGB लाइट भी मिल जाती है और ये नॉन फैन के साथ आता है। और इसमें साथ में आपको एक्रेलिक पैनल मिल जाता है, टेम्पर्ड ग्लास नहीं, एक्रेलिक पैनल। अगर आपको ये हमारा बिल्ड अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट बॉक्स में लिखिए आपको ये पीसी कैसा लगा।